दोस्तों ठंड के मौसम में हम इंसानों को पानी से बहुत डर लगता है, लेकिन दोस्तों आज हम आपको ऐसे जानवर से मिलवाने वाले हैं जिसको पानी से बहुत डर लगता है। जी हाँ दोस्तों, उस जानवर का नाम बिल्ली है। बिल्ली को पानी में नहाना पसंद नहीं है। पानी में भीगने पर उसका शरीर काम करना बंद कर देता है, इसलिए बिल्ली खुद को चाट चाट कर साफ करती रहती है। इनसाइक्लोपीडिया ब्रिटेनिका की एक रिपोर्ट के मुताबिक वैज्ञानिकों की एक थ्योरी कहती है कि बिल्लियों के ऐसा करने की वजह उनकी उत्पत्ति है। उनकी उत्पत्ति ऐसी जगहों पर हुई है जहाँ शुष्क जलवायु रहती थी, वहां पर पानी बमुश्किल ही उपलब्ध था।